क्या हुआ जब हनुमान मंदिर से आई हनुमान जी के भयंकर चिल्लाने की आवाज और औरंगजेब सुनते ही भागा उल्टे पैर। एक सच्ची घटना है जब औरंगजेब के सर पर भूत सवार था हिंदू मंदिरों को तोड़ने का। वो अपने सैनिकों को आदेश देता है कि रास्ते में जितने भी हिंदू मंदिर मिले सबको तोड़ दो और सैनिक लगभग 60,000 मंदिर तोड़ भी चुके थे, लेकिन अगला मंदिर जिसे वो तोड़ने वाले थे वो हनुमान जी का चमत्कारी मंदिर था जिसमें हनुमान जी स्वयं वास करते हैं। जैसे ही सैनिक मंदिर को तोड़ने जाते हैं भयंकर आंधी और तूफान आ जाता है और बिजलियां कड़कने लगती है। आंधियां इतनी तेज चलने लगी कि सैनिक एक जगह